सामने वाले का आवरण मजबूत नहीं है लेकिन बहुत सज्जन है, लेकिन हम जिंदगी भर उसके साथ दुर्व्यवहार करते हैं, मतलब गलत व्यवहार करते हैं क्या। और एक आदमी का आचरण बहुत गंदा है लेकिन वैभव से बहुत प्रभाव है उसके पास वैभव का, तो हम उसके साथ बहुत अच्छा बर्ताव करते हैं क्या। और जब भी काम आता है तो इस सरल आदमी ही काम आता है, लेकिन हम जीवन भर उसका अपमान ही करते रहते हैं। ऐसा भी हमारे जीवन में होता है। और गलत आदमी काम भी नहीं आता लेकिन वैभव के डर से उससे हमेशा भयभीत रहते हैं।